हेलो फ्रेंड्स, तो गाइस आज मैं बात करने वाला हूँ 2094 टाटा नेक्सॉन एंड Nexon.ev डार्क एडिशंस के बारे में, जो कि ऑफिशियली इंडिया के अंदर जो है वो लॉन्च हो गए हैं। एंड बात की जाए इन दोनों के प्राइसिंग के बारे में, तो फिर नेक्सॉन जो कि हमें 11.45 लाख रुपीज़ से, एंड जो Nexon.ev जो कि हमें 19.49 लाख रुपीज़ एक्सटर्नल प्राइसिंग से ही जो हमें देखने को मिलने वाली है। एंड फ्रेंड दोनों के अंदर ही हमें ऑल ब्लैक एक्सट्रा डिज़ाइन देखने को मिलेगा। एंड फ्रेंड साथ ही में हमें तो नेक्सॉन की हमें डार्क थीम देखने को मिलती है, जो कि हमें 4 वेरिएंट्स के अंदर, जिसके अंदर में क्रिएटिव प्लस एस एंड फियरलेस 4 वेरिएंट्स के अंदर हमें जो नेक्सॉन का हमें जो डार्क एडिशन जो है हमें देखने को मिलेगा। एंड अगर मैं इसके चेंजेस के बारे में बात करूँ तो फ्रेंड्स के अंदर में ऑल ब्लैक ट्रिम जो कि हमें ब्लैक आउट एलवेज के साथ, एंड इंटीरियर के अंदर भी हमें ऑल ब्लैक लेदर 8 सीट्स जो कि हमें हैशटैग डार्क के बैजिंग के साथ, जो कि हमें इसके हेड रेस्ट के ऊपर हमें एम्ब्रॉयडिंग देखने को मिलेगा। एंड फ्रेंड साथ ही में हमें इंजन ऑप्शन, फ्यूचर्स एंड जो पावर ट्रिम ऑप्शन है जो कि हमें सेम ही देखने को मिलेगा। तो फिलहाल इस कार के बारे में इतने ही फ्यूचर्स एंड स्पेसिफिकेशन है वही देखने को मिलेंगे। इन गाइस और भी अगर इसके बारे में कुछ नई इन्फॉर्मेशन आती है तो जल्दी मेरे को वीडियो लेके आऊँगा। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। एंड फ्रेंड्स अगर आपको हमारे नई इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ देखने हो तो फ्रेंड हमें चैनल को सब्सक्राइब करें, एंड वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें एंड कमेंट करें।